صدقتنا نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین کرام، پچھلے ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے استقبال رمضان کے متعلق چند مثالیں پیش کی گئی تھی کہ دنیاوی اعتبار سے جب ہم کسی چیز کو انجام دینا ہوتا ہے تو اس کی تیاری کرتے ہیں، یہ تو انسان کی کامیابی کے لیے اور اس کی روحانی ترقی اور پرورش اور روح کو مزکہ اور مجلہ بنانے کے لیے رمضان المبارک آ رہا ہے، تو ہمیں اس کی تیاری کیوں کرنی چاہیے۔ اس بارے میں کچھ مثالیں آپ کے سامنے پیش کی گئی تھی۔ اس دوسرے ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے وہ کون سے اعمال ہے جو انسان کر کے استقبال رمضان کرے، انشاءاللہ اس کو بیان کیا جائے گا۔ چنانچہ سب سے پہلی چیز استقبال رمضان کے عنوان سے، جب خیال یہ دل میں پیدا ہو کہ ہمیں استقبال کرنا ہے رمضان کا، کہ رمضان کا مبارک مہینہ آ رہا ہے، تو ہم کیا کرنا چاہیے، ہمیں کون سے اعمال کرنا چاہیے، ان میں سب سے پہلا عمل یہ ہے کہ معصیت سے اجتناب، گناہوں سے اپنے آپ کو بچانے کی فکر، گناہوں سے اپنے آپ کو دور رکھنے کی فکر۔ چھوٹے سے چھوٹا، بڑے سے بڑا گناہ انسان نہ کرے، اس کی فکر۔ دو مثالیں آپ لے لیجئے، ایک اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی اور ایک حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کو آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات گرامی کو اپنے پاس لے جانا تھا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تیاری کروائی، حالانکہ وہ معصوم ہستی، وہ وجہ کائنات جس کی وجہ سے کائنات کو تیار کیا گیا، جب اپنے پاس بلانا تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے معراج کے موقع پر حتیم میں پہلے نماز پڑھوایا، پھر زمزم کے کنویں کے پاس آپ کے سینے کو چاک کیا گیا، آپ کے دل کو نکالا گیا اور آپ کے دل کو چاک کیا گیا، اس کو دھویا گیا، اس میں نور بھرا گیا، اس میں حکمت اور برکتوں کو ڈالا گیا، جو جنت سے خاص خزانہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھیجا تھا، اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں ڈلوایا، تیاری کروائی اور سارے نبیوں کی امامت کروائی، اس کے بعد اپنے پاس بلوایا۔ معصوم ہستی، پاک، منزہ، مزکہ، ہر اعتبار سے ترقی یافتہ، پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے تیاری کروائی، پھر اپنے پاس بلوایا۔ تیاری ہوتی ہے کسی بھی چیز کی۔ موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو جب کتاب دینا مقصود تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، موسیٰ جاؤ 40 دن کے روزے رکھ کے آؤ، ایسے ہی میرے قریب تم تقرب حاصل نہیں کر سکتے، جائیے موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام 40 دن تک روزہ رکھیے، 40 دن میری عبادت کریے، میرا تقرب حاصل کریے، دعا و استغفار کریے، اللہ کا ذکر کریے، روزے رکھیے 40 دن تک، اپنے نفس کو منزہ اور مزکہ بنائیے، اس کے بعد میرا تقرب حاصل کریے، آئیے میرے پاس، میں تورات دوں گا۔ ہر چیز کی ایک تیاری ہوتی ہے۔ جب رمضان المبارک آ رہا ہے تو رمضان میں جانے کے لیے یہ دو مثالیں ہمارے لیے ایک تیاری کے لیے ایک مشعل راہ بن سکتی ہے، ایک نذیر بن سکتی ہے، ایک مثال بن سکتی ہے۔ جب انسان اس بات کا ارادہ کرے کہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقرب حاصل کرنا چاہتا ہوں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے توفیق ملتی ہے، تو انسان پہلے سے اس کی تیاری کرتا ہے۔ تو سب سے پہلی تیاری انسان کے لیے یہ ہے، ایک مومن بندے کے لیے، کہ وہ گناہوں سے اجتناب کرنے کا ارادہ کر لے، عزم مسمم کر لے کہ رمضان آ رہا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ میں فی الفور رمضان کا استقبال کیے بغیر
उन आमाल को किए बगैर बगैर किसी तैयारी के अगर मैं रमज़ान में एंटर हो जाऊंगा तो कहीं ऐसा ना हो कि जिस तरीके से मुझे कुछ चीज़ों की आदतें होना चाहिए थी जो रमज़ान में मेरे लिए फ़ायदेमंद हो सके और रमज़ान की बरकतों को, रहमतों को, अल्लाह की वसातों को, अल्लाह तबारक व तआला की तजल्लियात को, अल्लाह के तकर्रुब को जिस वजह से मैं हासिल कर सकता हूँ, वो वजूहात अगर मेरे अंदर ना हो सकता है कि इंसान आम दिनों की तरह रमज़ान को गुजार दे, ऐसा ना हो। इस वजह से सबसे पहली चीज़ जो आदमी को करना है वो गुनाहों से अपने आप को बचाना है। गुनाहों से बचने का इरादा करें, इरादा करें, और इरादे से बहुत कुछ होता है मेरे भाइयों, इरादे से बहुत कुछ होता है। करना नहीं है हमें, कम से कम इरादा कर लें। अल्लाह तबारक व तआला उस इरादे की बरकत से उस बात की तौफीक भी इंसान को दे देते हैं। तौफीक भी अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से मिलती है, लेकिन वल्लज़ीन जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना, कि जब हम कोशिश ही नहीं करेंगे तो फिर अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से नहीं मिलेगा। अल्लाह तबारक व तआला की जो सुन्नतें हैं, जो तौर तरीक है, जो आदतें हैं, वो कभी बदलती नहीं हैं। ला तब्दील लिकलिमातिल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला ने जो फरमा दिया बस वो होकर रहेगा। लिहाजा सबसे पहली चीज़ इस्तक़बाल रमज़ान के मुतालिक, गुनाहों से अपने आप को बचाएँ। अस्तग़फिरुल्लाह, सुभानअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, वल्लाहु अकबर, वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम, सुभानअल्लाह व बिहम्दिही, सुभानअल्लाहिल अज़ीम, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इन कलिमात को अपने विर्द ज़बान रखें, शुरू कर दें, ताकि हमारा दिल इस काबिल हो जो रहमतें रमज़ानुल मुबारक में बरसने वाली है, जो रहमतें अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से नाजिल होने वाली है, हमारा दिल तैयार हो पहले से कि हम उन तमाम को अपने दिल में समो सकें, हम अपने नफ्स को मुनज़्ज़ा और मुज़क्का बना सकें। देखा गया होगा जो गांव में लोग रहते हैं, जब कभी दूध निथारना होता है किसी बाल्टी में, बकीट में, किसी टब में, तो सबसे पहले उसको साफ किया जाता है। कहीं कोई ऐसी चीज़, तुर्श और तल्ख चीज़ उसके अंदर न रह जाए कि पूरा का पूरा दूध फटने के लिए वो काफ़ी ना हो जाए। एक दो खतरे ही होते हैं, नमक की एक चुटकी उसके अंदर डाल दें और फिर दूध निकाल लें, सारा घड़ा भर दूध ख़राब हो जाएगा। एक ही मेंगनी काफ़ी है सारे घड़े भर दूध और बाल्टी भर दूध को ख़राब करने के लिए, कोई भी आदमी नहीं पीता। अतर जिस शीशी में डालना हो, जिसमें समोना हो, पहले उसको साफ किया जाता है। उसमें एक खतरा अगर गलाजत का पड़ा हुआ हो तो उस अतर को इंसान इस्तेमाल नहीं करता, मैं नापाक हो जाऊंगा, इस अतर का क्या फ़ायदा जिसमें गलाजत का एक छींटा पड़ा हुआ है। चुनांचे जिस तरीके से दूध को निकालने के लिए बर्तन को पहले से साफ सुथरा किया जाता है, धोया जाता है, इतर को डालने के लिए पहले शीशी को साफ किया जाता है, फिर तैयारी की जाती है उसमें समोने की। अच्छी चीज़ कभी कोई चीज़ समोना होता है, जमा करना होता है, तो पहले बर्तन को तैयार किया जाता है। रमज़ानुल मुबारक रहमतों को लूटने का महीना, अल्लाह की बरकतों को हासिल करने का महीना, अल्लाह तबारक व तआला की तवज्जो अपनी तरफ मुतवज्जे कराने का महीना, अल्लाह तबारक व तआला की बरकतों, रहमतों, वसअतों, रिस्क को जमा करने का महीना, अल्लाह से दुआ करके अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ने का महीना। ये महीना जब इंसान को मिल रहा है तो दिल को पहले से उन तमाम चीज़ों को लूटने के लिए तैयार करें, अल्लाह तबारक व तआला के निज़ाम पर क़ुरबान जाएँ। मेरे भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला ने क्या प्यारा निज़ाम बनाया, क्या प्यारा निज़ाम बनाया। इंसान को बर्बाद करने और उसको ख़राब करने के लिए दो किस्म के उसके दुश्मन हैं। पहला इंटरनली दुश्मन, इनबिल्ट दुश्मन जिसको कहा जाता है, जिसको नफ्स कहा जाता है, और आउटडोर वाला दुश्मन, एक इंडोर दुश्मन, एक आउटडोर दुश्मन। बाहर वाला दुश्मन शैतान,
अंदर वाला दुश्मन नफ्स, ये दोनों ही मिलकर इंसान को गाफिल कर देते हैं, तबाह व बर्बाद कर देते हैं। इंतहा ये होती है कि उसको जहन्नम के किनारे पर लाकर छोड़ते हैं, जब वो लोग अपनी कामयाबी को मानते हैं कि बस हम यही चीज़ के लिए पैदा हुए हैं। ए इंसान, तो गफलत में रहा, तू गफलत में रहा, तू सुस्ती और काहिली में रहा, तू चंद चमकती हुई चीज़ों को देखकर दुनिया में उलझता रहा, और हमारी पैदाइश का मकसद ही ये था कि हम तुझे भटकाएं। अल्लाह से मैंने इजाज़त लिया था, शैतान कहेगा मैंने इजाज़त लिया था। इन्ना शैताना लकुम अदुव्वुन मुबीन, खुला हुआ दुश्मन है, कुरान करीम फरमाता है। और कुरान करीम फरमाता है इन्ना नफ्स लअम्मारा तुम बिस्सू, कि नफ्स अम्मारा ये तुम्हें गुनाहों की दावत देता है। कुरान में वाज़े तौर पर ऐलान फरमा दिया कि इंसान के दो दुश्मन है, और अल्लाह तबारक व तआला के निज़ाम पे हम कुर्बान जाएं। मैंने इसलिए कहा कि रमज़ानुल मुबारक का वो प्यारा महीना है कि अल्लाह तबारक व तआला ने सबसे पहले तो शैतान को यूँ कहा कि तू कैद हो जा, शैतान को जंजीरें डाल कर उसको लपेट दिया गया, उसको अरेस्ट कर दिया गया। अब इंसान तू आउटडोर दुश्मन से तो महफूज हो गया, अल्लाह तबारक व तआला की इबादत में मुंसलिक हो जा, मुनहमिक हो जा। एक इंडोर दुश्मन है, इन बिल्ट जिसको कहा जाता है, नफ्स, इसको अल्लाह तबारक व तआला ने रोज़ा रखा कर चूरा चूर कर दिया। उसकी जो शरारतें थी, जहाँ हरी वहाँ चरी, जो उसकी आदतें थी, उन आदतों को अल्लाह तबारक व तआला ने फूंक से मार दिया। रमज़ान का नाम इसीलिए रमज़ान रखा गया, रमज़ान के माने रमज़ा यरमिदु रमज़ान, जला देना, खाकिस्तर कर देना। गुनाहों को वो जिस तरीके से जलाता है, नफ्स की जो शरारतें होती है, अल्लाह तबारक व तआला उसको मार देता है। इसी वजह से देखा गया होगा असर का वक्त होता है, बाज़ मनचले जो दोस्त होते हैं, कोई उसको गेम खेलने के लिए कहता है, कोई अपने दोस्त को फिल्म दिखाने के लिए ले जाने के लिए कहता है, वो यूँ कहता है नहीं मेरा मन नहीं है, जो मेरा वजीफा था आज का पूरा नहीं हुआ, मैंने सोने में अपने दिन को गुजार दिया, अब जो मैं रोज़ाना के दो तीन पारे पढ़ता हूँ वो मैं पूरा नहीं कर सका, अब मैं कुरान पढ़ता हूँ, चल मेरे रास्ते से हटो, मुझे कुरान पढ़ने दो, मुझे तिलावत करने दो। क्यों? एक शैतान तो बंद है, दूसरा जो नफ्स वाला शैतान था, दोस्त के बुलाने पर साल भर तो चला जाता था, लेकिन अब उसकी तरबियत हो रही है, तरबियत हो रही है कि वो अपने दोस्त को मना करता है और कुरान करीम की तिलावत में लग जाता है। इसी तरीके से एक मिसाल और हम ले लें कि ये जिस तरीके से दुनियावी एतबार से कभी लड़ाई झगड़ा होता है, कैसा अल्लाह का निज़ाम है, कैसा अल्लाह ने शैतान को क़ैद कर दिया और नफ्स को इस तरीके से मरोड़ दिया, ख़त्म कर दिया उसकी शरारतों को। ठीक ऐसे ही है इसकी मिसाल जैसे दुनियावी एतबार से देखा गया कि दो बच्चे जब लड़ रहे होते हैं, एक भारी भरकम वाला उसके ऊपर वो गालिब आ रहा होता है, जब उसका कोई बड़ा भाई या बाप कोई भी सरपरस्त आता है तो वो बच्चे को पकड़ लेता है जो मार रहा था, और छोटे से कहता है कि जी भर के मार लो और फिर चले जाओ। वो क्या करता है, मौका मिला मारता है और फिर भाग जाता है, हासिल कर लो। शैतान को अल्लाह तबारक व तआला ने कैद कर दिया। ठीक इसी तरीके से ये मिसाल ले ली जाए कि रमज़ानुल मुबारक जो 11 महीने तुम्हारे साथ शरारत कर रहा था, तुम्हें राह से भटका रहा था, आज तुम्हारे रूह की गिज़ा के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने शैतान को बंद कर दिया, क़ैद कर दिया। चुनांचे आओ और अपने नफ्स को भी चूरा चूर करो और आगे बढ़ जाओ। साबिकू इला मग़फिरतिन व अजरिन करीम, दौड़ो अल्लाह की तरफ, भागो अल्लाह की तरफ, आ जाओ अल्लाह तबारक व तआला के तकर्रुब के हासिल करने के लिए, रहमतों को लूटने के लिए, बरकतों को हासिल करने के लिए, रिस्क में वसात के लिए आ जाओ अल्लाह तबारक व तआला की तरफ। चुनांचे ये वो बातें हैं, चंद दो बातें आपके सामने बताई गई। पहली बात तो कि अपने आप को गुनाहों से बचाएं, और जो बर्तन दिल जो अल्लाह तबारक व तआला ने दिया है उसको सबसे पहले साफ करने की कोशिश करें, उसको अल्लाह तबारक व तआला की मोहब्बत को बैठाने के लिए, रहमतों और वसातों को उसमें जगह देने के लिए, उसमें जो गुनाह है, दुनियावी एतबार से मोहब्बतें हैं, दुनिया की लालच है, हवस है, उन सब से खाली करें, ताकि रमज़ान में एंटर होने से पहले पहले हम उसकी रहमतों को बरकतों को हासिल करने की कोशिश करना शुरू कर दें। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको
कहने सुनने से ज़्यादा अमल करने और रमज़ान मुबारक के आने से पहले पहले रमज़ान की तैयारी करने की तौफीक मरहमत फरमाए। इंशाल्लाह अगली बातें कि रमज़ान मुबारक के आने से पहले हम और किन अमाल को करें जिसकी वजह से हम सही तौर पर रमज़ान की तैयारी कर सकें, इस्तकबाल कर सकें, इंशाल्लाह आइंदा एपिसोड में उसको आपके सामने बयान किया जाएगा। तब तक के लिए इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يرقي.